हेलो, गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स। मैं प्रशांत, आपका होस्ट, एक बार फिर अपने चैनल पे आपका स्वागत करता हूं। और अभी हम विंडशील्ड रिपेयर किट का अनबॉक्सिंग करेंगे और देखते हैं कितना कारगर है ये और इस बॉक्स में क्या क्या दिया गया है। तो बिना लेट किए हुए आपको दिखाते हैं विंड रिपेयर किट का अनबॉक्सिंग। फ्रेंड, तो ये है विंड रिपेयर किट, इसका हम अभी अनबॉक्सिंग करेंगे और देखते हैं इस बॉक्स में क्या है। काफ़ी मजबूत निकाला है और ये मुझे मिला है हमारे एड्रेस पे। फ्रेंड्स, ये मुझे 999 यानी 999 का मिला है। आप देख रहे होंगे यहाँ इस पे रवि क्रॉप के नाम से मुझे ये डिलीवरी मिला है। देखते हैं कि आगे क्या होता है इस बॉक्स में। इस बॉक्स के अंदर और कुछ नहीं है और ये अपना किट है। इस किट में काफ़ी नॉर्मल पैकेजिंग है। देखते हैं इस किट में क्या है और क्या इंस्ट्रक्शन दिया गया है फॉलो करने के लिए। Windshield Repair Kit, 90 minutes repair, no tools required। चलिए, यहाँ पे लिखा हुआ है क्रैक्ड ग्लास रिपेयर किट एंड डिज़ाइन टू रिपेयर ग्लास डैमेज इंक्लूडिंग blue eyes cracked, spring bed start damage and some combination breaks only in 20 minutes। MRP यहाँ 1199 रुपये का है और 20 मिनट्स रिपेयर, नो टूल्स रिक्वायर्ड। ये देख रहे होंगे आप। और इसमें एक ये लिक्विड दिया गया है इस किट में और इस ग्लू में। देखते हैं क्या है, ये वास्तव में रिपेयर कर पाता है या नहीं। तो नेक्स्ट ब्लॉग में मैं दिखाऊंगा आपको कि ये किट कितना कारगर है आपके ग्लास, आपके फ़ोन को रिपेयर करने में, आपके फ़ोन के ग्लास को रिपेयर करने में। थैंक यू।